ये जो हम लोग खुले थे इसका टाइमिंग चेंज बदलने के लिए, तो देखते इसका केम साफ भी खराब हो गया, जो ऑयल पंप का टाइमिंग का गरल है वो भी खराब, मतलब हर चीज़ खराब। इसका जो फुस रॉड है वो भी खराब, हर चीज़ खराब। तो उन्होंने उनको बोला हम करीब 3000 के आसपास कर सकते। तो फिर इसका साउंड सुनिए कैसा खटखट खटखट ठीक है, तो अंदर में कोई खटखट खटखट कर रहे हैं, तो हम लोग फटाफट से खोलते, ठीक है ना। फिर खोलो जल्दी, तो फटाफट से खुलते फिर। अरे जल्दी खोलो यार। हाँ तो हो गया। फिर वीडियो फुल देखिए तब पता चला कैसे क्या होता है। हो सकता है कभी 6 मिनट का वीडियो बनाते हैं, 2 मिनट देख के बोलते हैं ऐसा कैसा होगा, इसका कीमत कितना है। अरे भाई हम हर चीज़ बता देते हैं, फुल देखना पड़ेगा। कितना आदमी का हम कमेंट का रिप्लाई देंगे, जितना हो पाता है मेरे सामने देते, जितना नहीं हो पाता हम नहीं दे पाते। तो फुल देखना पड़ेगा तभी ना मालूम चलेगा कौन चीज़ का क्या प्रॉब्लम है। तो फिर चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, निकालो। साइड में बेल आई घंटे मिले उसको भी प्रेस करें। जब तक बेल आई घंटे प्रेस नहीं कीजिएगा तो वीडियो का नोटिफिकेशन आपका नहीं जाएगा। अगर पहले से ही सब्सक्राइब किया हुआ है तो फिर दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो फटाफट से हम लोग कूलर से खोलते हैं, ठीक है ना। अगर कूलर नहीं रहेगा फिर भी खुलेगा। 10 नंबर का थोड़ा सा लंबा एक गुटी है उससे ठोकेंगे, टायर लेबर सबसे अच्छा लकड़ी से मरने से अच्छा होता है, नहीं तो हथौड़ा से ध्यान से मरना पड़ेगा। बहुत सारा तरीका है खुलने का, नहीं तो जहाँ पे लॉक फंसता है मैग्नेट का वहीं पे थोड़ा सा चूट मारने से खुल जाता है। छोड़ो, कूलर से खुलने से अच्छा रहता है। अगर भाई तो भाई कूलर कभी कभी मोटा वाला हो सकता है कोई ले गया तो स्लिप हो गया, नहीं है तो खुलने का बहुत सारा तरीका रहता है। हर मैकेनिक के पास हर एक अलग अलग तरीका, कोई दिक्कत नहीं, जिसका मर्जी वैसा खुलते। सिर्फ काम से मतलब है, फिर गाड़ी चलना चाहिए। थोड़ा ठोकते ताकि सही से खुल जाए स्क्रू। आ जाओ जानते, ये बहुत काम का चीज़ है फ्रेंड, बहुत काम इधर का आएगा ना। अरे उल्टा काय घूमते हैं भाई, सीधा घुमाओ। हाँ खुल गया, नीचे वाला मारो, वैसे ठुक दो जल्दी खुल जाएगा। फिर मेरा हाथ में अभी कैमरा है, अभी इससे खुलो फटाफट से। तो फटाफट से तो स्क्रू खुल लेते हैं। थोड़ा बहुत ऑयल अगर है तो निकलेगा, थोड़ा बहुत अगर नहीं है तो नहीं निकलेगा। तो आप नंबर निकालिए, वो बाद में भी खुल सकेगा, कोई बात नहीं। मैग्नेट पकड़ का अगर मैग्नेट भी खोल देंगे तो पेचकस फंसा देंगे, जो दाता है ना ये वाला, इसको कनेक्ट करके और फिर फंसा देंगे। बहुत सारा तरीका है खुलने के लिए। चलो चारों सही से चारों। चलो फिर मेरा हाथ में आ गया बेस प्लेट। फिलहाल तो इधर सही लग रहा है। चलो अभी देखते आगे क्या क्या हुआ या नहीं हुआ। ओहो ये तो सूखा चला भाई। आगे वाला इस पॉकेट में इंजन ऑयल आना चाहिए। ओहो यहाँ पे एक प्रॉब्लम दिखाई दिया मुझे। ভালো করে ধরে খুলো, বাল বাইরে निकल না जाओ একটা भाई, কথা হলো निकल जाओ। ধরো ইউজ করো বাইরে আইবো। इसको निकलते निकल गया। এটা খুলতে হবে, এটা पॉकेट গেট মোটি। चलो बोलों का जो रोलर है उसको रोलर का बोल निकालना पड़ेगा 10 नंबर। देखिए नीचे वाला बिल्कुल जो ऑयल पंप का स्लरी है वो बिल्कुल कुछ है ये नहीं, इसमें दाता होता। तो साउंड कैसे बनेगा। आप जितना भी पिस्टन के रंग बना लो, अगर ये नहीं घूमेगा तो इंजन ऑयल ऊपर हेड में नहीं उठेगा। जब तक हेड में ऑयल नहीं उठेगा तो साउंड तो खराब होगा ही। तो ऐसा खुलना नामुमकिन है फ्रेंड, उसके लिए किला साइड भी खुलना पड़ता है। तो अभी देखते खुलने का तो बहुत सारा सामान निकल गया खराब। पुराना वाला टाइमिंग चेंज हो गया। इसका केम भी हम देखेंगे, कहीं साउंड इतना जब खराब हो, जब हेड में ऑयल नहीं उठा, हो सकता है रोकर केम भी प्रॉब्लम आ गया। देखिए जो हम घुमाते रहेगा, देखिए गैराज देखिए ऑयल पंप का कुछ है ये नहीं, तो फिर साउंड कैसे बनेगा। तो आइडिया से हम लोग बोले थे शायद
टाइमिंग चेन बदल देंगे तो हो सकता है रोलर ब्लॉक का अंदर जो सिलेंडर का अंदर তো এখানে এলো যে যদি চার্জের ইঞ্জিন এই ক্যান্সারে যদি মোবিল টুবে যেত তো কোনো টেনশন ছিল না, যখন এতে যখন যাই না যখন আমাকে বানাতেই হবে। ऐसे करो ऐसे। আর ক্যান্সার তো শেষই আছে। तो फिर आप लोग तो देख लिया कि हम सबका क्या हाल है, कि हम सब जब ऐसा हो गया तो कैसे चलेगा। तो फिर तुरंत फिटिंग हो जाएगा। चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फिर इस चैनल में हर एक वीडियो मिल যখন ইঞ্জিন जाएगा, হাফ বানাতে चाहे হলে আমাকে काम कोई भी काम, चाहे छोटा सा प्रॉब्लम हो या बड़ा प्रॉब्लम লাগাবো हो, নতুন हर एक মোবিল वीडियो मिल जाएगा पक्का। जो भी नहीं है मेरा पास একদিন গাড়ি থাকবি। एक आइडिया है, वो वीडियो हम नहीं डाली चैनल में। जैसे गाड़ी आ जाएगा, गाड़ी आने से भी नहीं होगा, फिर टाइम भी होना चाहिए। गाड़ी आ गया फिर टाइम भी है मेरा पास, तभी वीडियो बना पाएंगे। कोशिश करेंगे जो जो वीडियो नहीं है इस चैनल में वो वीडियो डालने के लिए हम बहुत कोशिश कर रहे हैं, जल्दी डाल देंगे। चलो भाई अच्छा, तो फटाफट से फिट कर लेते हैं। तो এটা চেঞ্জ করা যাবে না। माइक ओनर से भी बात करना पड़ता है बंगाली में। তোমার আছে কলজা কিডনি আছে খারাপ, খালি গ্যাসের ট্যাবলেট খাওয়ালে কাজ হবে? चलो भाई का घाट देख लिया, फंसाते हैं फटाफट से। आ जाओ भाई टाइमिंग में। आ गया लोग का जो ये है ना रोलर जो रहता है स्प्लेंडर का, रोलर का जो 10 नंबर का बोल होता है एकदम वही सीधा होगा लॉक, मैंगल लॉक, तभी टाइम में आ जाएगा एकदम का। चलो ऐसे दिखाई देता है ना। এটাও খারাপ তোমার, এটাও খারাপ আছে। तो फटाफट से रिसीवर लगाते हैं। इसका प्रॉब्लम ना नहीं तो बोलेगा पाइप बनाने कैसे मैकेनिक का पास गया, पहले तो लीकेज नहीं था, अभी लीकेज बना दिया। तो फिर हम सोचे, हम उनको बोले ठीक है ना इतना खर्चा होगा, तो उन्होंने बोले उतना खर्चा अभी नहीं कर पाएंगे। बोले ठीक है कोई बात नहीं, अभी हम फिट कर दे रहे हैं, जब आपका पास पैसा हो जाएगा तब बना लीजिएगा। आप जहाँ पे बाइक बनाते हो वहीं पे बना लीजिएगा। अगर इधर आइएगा तो अगर बोलेगा मेरा पास, तो मेरा पास देने से एक दिन में हम नहीं पाएंगे, क्या मेरा पास रनिंग कम रहता है, रनिंग कम रहने से एक दिन में नहीं बनेगा। अगर रनिंग कम नहीं रहेगा तो फिर एक दिन में बना देंगे। तो फिर गलत मत सुनना, थोड़ा बहुत हथौड़ा का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। अक्सर आदमी बोल सकते हैं भाई ये तो हथौड़ा नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, आपका मर्जी आपका मुँह में बोल सकते हैं, नो प्रॉब्लम। चलो भाई आ जाओ, हमने ब्लॉग पहले देख लेगा तो एक, ताकि एक चांस में फंस जाए ठीक है ना। तो चौथा का इस्तेमाल करते हैं, 14 नंबर टूटी डिटेल्स हम लोग टाइट करते हैं। जाओ फिट मारो, फिट मारो।
इसमें ऑयल दे देते केम रोकर में, ताकि इसमें ऑयल नहीं उठता है, ताकि सीजो ना हो, ताकि साउंड भी सही हो और पिकअप भी थोड़ा सा बढ़ जाएगा। स्लिप होना चाहिए इसमें। ऑयल दे दिए, ठीक है ना। तो साउंड कैसा कम हो जाएगा, थोड़ा बहुत कम हो सकता है। जैसे हम देखने थोड़ा सा मोबाइल दे देते हैं, इंजन ऑयल ज़्यादा वाला थोड़ा बहुत घटा 10 से 15%। अगर वो चीज़ जैसे खुले ऐसे ठीक कर, सिर्फ गेम में थोड़ा सा इंजन ऑयल डाल दे। चलो हाफ चेन कवर थोड़ा से फिट कर लेते। लगान देख लेना, हाँ फिर आप फंसा हुआ देखा ना। हाँ टाइट टाइट हो हो जाओ, टाइट हो जाओ। बहुत पुराना बाइक है भाई, स्प्लेंडर है ना, अरे 15 साल का ऊपर ही होगा। चलो इसका करो। तो चलाने में मज़ा है सब स्प्लेंडर का, मेरा पास भी है ना। हो जाओ स्टार्ट भाई, हो जाओ स्टार्ट। तो भाई देखिए इसका साउंड थोड़ा सा कम है, पहले तो थोड़ा सा कम है। बाद में बना लेगा, जब बाकी का पास पैसा होगा तब बना लेगा। अगर ये जो हम लोग खुले थे इसका टाइमिंग चेन बदलने के लिए, तो देखते इसका केम साफ भी खराब हो गया। जो ऑयल पंप का टाइमिंग का गरल है वो भी खराब, मतलब हर चीज़ खराब। इसका जो फुस रॉड है वो भी खराब, हर चीज़ खराब। तो उन्होंने इनको बोला हम करीब 3000 का आसपास खर्च होगा है। रेट बोलो ऐसा खुले पुन्ना वाला ऐसा ही फिटिंग कर दे। तो मेरा चार्ज बन गया ओनली 50 रुपये हम लिए, ठीक है ना। जैसे खुले ऐसे फिट कर दे, करीब 15 से 16 मिनट लग गया। 15-16 मिनट में काम हो गया, इधर ऐसा ही फिट कर दे, ठीक है ना। तो भाई बाइक अभी बाइक ओनर को दे देंगे। देखिए इंजन बना हुआ तो आदमी करते हैं। ड्राइविंग करेगा क्या नंगे पिन के, ये सब गलत बात हो गया। हाईवे में वो फिर नंगे पिन के आ गया तो दूसरा काम में बाइक इसका जिनका बाइक उन्होंने निकाल गया। तो फिर चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऑल द बेस्ट।